हाथी और गौरैया पंचतंत्र की कहानी। किसी पेड़ पर एक गौरैया अपने पति के साथ रहती थी। वह अपने घोंसले में अंडों से चूजों के निकलने का बेसब्री से इंतजार कर रही थी। एक दिन की बात है, गौरैया अपने अंडों के से रही थी और उसका पति भी रोज की तरह खाने के इंतजाम के लिए बाहर गया था। तभी वहाँ एक गुस्सैल हाथी आया और आसपास के पेड़ पौधों को तोड़ते हुए तोड़ मरोड़ करने लगा। इसी तोड़ मरोड़ के दौरान वो गौरैया के पेड़ तक पहुंचा और उसने पेड़ के गिराने के लिए उसे जोर जोर से हिलाया। पेड़ को काफी मजबूत था, इसलिए हाथी पेड़ को तो नहीं तोड़ पाया और वहां से चला गया, लेकिन उसे हिलाने से गौरैया का घोंसला टूट कर नीचे गिर गया और उसके सारे बच्चे अंडे फूट गए। गौरैया बहुत दुखी हुई और जोर जोर से रोने लगी। तभी उसका पति भी वापस आ गया। वह बेचारा बहुत दुखी हुआ और उसने हाथी से बदला लेने और उसे सबक सिखाने का फैसला किया। वे अपने एक मित्र जो कि कठफोड़वा था उसके पास पहुंचे और उसे सारी बात बताई। वे हाथी से बदला लेने के लिए कठफोड़वा की मदद करते थे। उस कठफोड़वा के दो अन्य दोस्त थे, एक मधुमक्खी और एक मेढक। उसने मिलकर हाथी से बदला लेने की योजना बनाई। तय योजना के तहत उससे पहले मधुमक्खी ने काम शुरू किया। उसने हाथी के कान में गुनगुनाना शुरू किया। हाथी को इस संगीत में मजा आने और जब हाथी संगीत में डूबा हुआ था तो कठफोड़वा ने अगले चरण पर काम करना शुरू कर दिया। उसने हाथी के दोनों आंखों फोड़ दी। हाथी दर्द से बेहाल। इसके बाद मेढक अपनी पलटन के साथ एक दलदल के पास गया और सब मिलकर ट्रेनने लगे। मेढकों का ट्रेनना सुनकर हाथी को लगा कि पास में ही तालाब है। वो उस आवाज की दिशा में गया और दलदल में फंस गया। इस तरह से हाथी धीरे धीरे दलदल में फंस गया और मर गया। सीख: कमजोर से कमजोर लोग